हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नरेंद्र लेके आया हूँ आपके लिए एक नया वीडियो। हमारे पास है इन्फिनिक्स हॉट 9 जिसका चार्जिंग जैक ख़राब है। हम रिप्लेस करके दिखाएंगे आपको। वीडियो ध्यान से देखिए ताकि अच्छे से रिप्लेस कर पाएँ आप घर पे। बारीकी से बताएंगे हम। प्लेट निकाल देंगे। आयरन की मदद से हम चार्जिंग जैक को निकालेंगे। पेस्ट लगा के आयरन से आसानी से निकल जाएगी। ब्लेड से स्क्रैच करेंगे ताकि कार्बन हट जाए हमारा। बोर्ड को क्लीन करना है। पेस्ट लगा के प्रिंट बनाएंगे। अच्छे से प्रिंट बनाने हैं ताकि चार्जिंग अच्छे से करे हमारा फ़ोन। चार्जिंग जैक को भी सोल्ड करेंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाए बोर्ड में। हर एक प्रिंट को सोल्ड करना है। आसानी से लगा सकते हैं। आयरन की मदद से जैक लगाएंगे हम। ये हमने जैक लगा दिया है। प्रिंट को अच्छे से जोड़ेंगे आयरन की मदद से। देख सकते हैं आप, हमारा जैक अच्छे से लग चुका है। क्लीन करेंगे इसे थिनर से ताकि शॉर्टिंग ना दिखाए। अच्छे से क्लीन कर दिया हमने। अब इसे बोर्ड में लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, बोर्ड में लगाएंगे इसे। नेटवर्क का पत्ता लगा दिया हमने, चार्जिंग का भी लगा दिया। इसका कवर लगाएंगे। अच्छे से सेट करेंगे ताकि हमारा कवर अच्छे से फिटिंग आए। चार्जिंग लगा के चेक करेंगे और देख सकते हैं हमारा जैक प्रॉपर काम कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें। ठीक है दोस्तों, जय श्री कृष्ण।